अभिनव है। आज की वीडियो में मैं आपको एक हेलीकॉप्टर दिखवाने वाला हूँ। इस हेलीकॉप्टर को इस तरह से रस्सी खींच के घुमाया जाता है। हेलीकॉप्टर को कैसे चलाया जाता है, कैसे उड़ाया जाता है, ये बताता हूँ। इस हेलीकॉप्टर को ऐसे चलाया जाता है। अब मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में किसी और टॉयज के साथ। धन्यवाद।